बच्चों का फेवरेट और सबसे ज़्यादा खाया जाने वाला केक कोकोनट केक है, जिसको आज हम घर में तैयार करेंगे विदाउट ओवन। वही टेस्ट होगा, वही टेक्सचर होगा जैसे हम बेकरी से लेके आते हैं। आज हम इसको घर में तैयार करेंगे बगैर ओवन के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से। अस्सलाम वालेकुम। चलते हैं इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम एक बाउल लेंगे, इसमें हम डाल देंगे रूम टेम्परेचर 2 अंडे। आप इसकी क्वांटिटी को ज़्यादा भी कर सकते हैं। अभी हमने यहाँ पे इलेक्ट्रिक बीटर ले लिया है, इसको हम अच्छी तरह से बीट करेंगे ताकि ये साइज़ में डबल हो जाए। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है तो आप इसकी जगह हैंड बीटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे हम लेंगे स्टेनर, इसमें डाल देंगे हाफ कप शुगर पाउडर। इसको हम स्टेन कर लेंगे ताकि कोई भी इसमें चीनी का दाना रह जाए तो वो स्टेन हो जाए। तो यहाँ पे हमने हाफ कप शुगर लिया, इसको हमने स्टेन कर लिया। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मोटी वाली चीनी थी उसको हमने अलग कर लिया है। अभी हम इसमें डालेंगे वनीला एसेंस, क्योंकि इससे केक में अच्छी सी खुशबू आएगी और जो अंडे की स्मेल होती है ना वो रिमूव हो जाएगी। इसको दोबारा से हम अच्छे तरीके से बीट कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं तो 1 से 1.5 मिनट तक हमने इसको मज़ीद बीट कर लिया। इसका देखें कलर भी चेंज हो गया है। अभी हम दोबारा से स्टेनर लेंगे, इसमें डाल देंगे हम 1 कप मैदा और डाल देंगे हम इसमें 1 टीस्पून इसमें बेकिंग पाउडर जाएगा, 1/4 टीस्पून इसमें बेकिंग सोडा जाएगा। दोनों को हमने मैदे में मिक्स कर लिया है। स्टेनर से अच्छी तरह से हम इसको स्टेन कर लेंगे। जब भी हम केक बनाते हैं तो जो ड्राई इंग्रेडिएंट होते हैं उनको हम अच्छी तरह से स्टेन करते हैं, इसी से ही जो केक है वो स्पॉन्जी और जालीदार बनता है। अभी हमने यहाँ पे हैंड बीटर ले लिया है, हैंड बीटर की मदद से अच्छी तरह से हम इसको मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हम हैंड बीटर की मदद से अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे ताकि कोई भी लम्स या गुठली इसमें ना रहे और एक स्मूथ सा मिक्सचर बन के तैयार हो। तो यहाँ पे आपको ज़रा सी भी रेसिपी अच्छी लग रही है, रेसिपी को लाइक कर दें। चैनल पे नए हैं, फर्स्ट टाइम रेसिपी देख रहे हैं तो आपने इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और लाइक करना। अच्छा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। यहाँ पे मैंने डाल दिया है पिंक कलर, आप कोई सा भी कलर ले सकते हैं, ज़रदा फूड कलर ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने जो है वो लिक्विड फूड कलर लिया है और मैं यहाँ पे पिंक कलर का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो आप येलो कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे अगर ये मिक्सचर थोड़ा सा थिक बने तो इसमें चंद कतरे दूध के भी इस्तेमाल कर लें। तो यहाँ पे हमारा मिक्सचर अच्छी तरह से तैयार हो चुका है। यहाँ पे हमने बेकिंग मोल्ड ले लिया है, इसमें हमने बटर पेपर लगा के ऑयल से ग्रीस कर लिया है। अभी हम ये मिक्सचर इसमें सारा डाल देंगे और इसको टैप टैप करेंगे। इसके बाद हम इसको बेक करेंगे। जिनके पास बेकिंग ओवन है वो ओवन में कर लें, जिनके पास बेकिंग ओवन नहीं है वो पतीले का इस्तेमाल करें या फिर तवे के ऊपर इजीली इसको बेक कर सकते हैं। चूल्हे पे फ्लेम इतनी रखनी है जितना हम चावलों को दम देते हैं। यहाँ पे मिक्सचर हमने इसमें डाल दिया है, इसको अच्छी तरह से सेट कर लिया है। अभी हम इसको तकरीबन 45 मिनट तक हम इसको बेक करेंगे। 40 to 45 मिनट के बाद हम इसको डीमोल्ड करते हैं, इसके ऊपर से बटर पेपर हटा लेते हैं। केक की फाइनल लुक आप देख सकते हैं, माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त केक बना है। अभी हम इसकी कटिंग करते हैं क्योंकि हमने कोकोनट केक तैयार करना है। तो इस तरह से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। आप कोई सा भी मोल्ड ले सकते हैं, स्क्वायर शेप में भी आप मोल्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसकी इस तरह से कटिंग कर लेंगे। ये केक खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है, बच्चों का क्या बड़ों का भी ये बहुत ज़्यादा फेवरेट होता है और इसीलिए इसको हम घर में बना सकते हैं। यहाँ पे हमने इसकी कटिंग कर लिया। ये आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त ये बेक हुआ है, जालीदार बना है, इतना स्पॉन्जी बन के ये तैयार हुआ है। इसी तरह ही ये ओवन में भी बेक होता है। तो जिनके पास ओवन नहीं है वो इजीली इसको चूल्हे पे बेक कर सकते हैं, कोई मुश्किल काम नहीं है। यहाँ पे हम लेंगे एक पैन, इसमें हमने डाल दिया है पानी और इसमें हम डाल देंगे शुगर तकरीबन 3 चम्मच के करीब। आप क्वांटिटी इसकी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसमें मैंने तकरीबन 2 इलायची डाल दी, इसको इस तरह से निकाल के। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसकी जगह चंद कतरे कीवड़ा के भी डाल सकते हैं, जो कीवड़ा वाटर होता है उसके चंद कतरे डाल दें। यहाँ पे मैंने इसमें रेड कलर का इस्तेमाल किया है और ये हमने चाशनी तैयार कर ली है। बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं है और बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं है। अभी हम एक केक लेंगे, इसको हम इसमें डिप करेंगे। इसके बाद यहाँ पे मैंने नारियल का बुरादा लिया, इजीली मार्केट से जो मिल जाता है। इसमें हम इसकी कोटिंग करेंगे, बहुत ही ज़बरदस्त सी कोटिंग हो जाएगी। इसी तरह हम ये सारे केक जो हैं वो तैयार कर लेंगे।
तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने नारियल की कोटिंग कर ली है और इसकी फाइनल लुक आप चेक करें। माशाल्लाह से कितने बेहतरीन किस्म के कोकोनट जे केक तैयार हुए हैं। देखने में जितने ज़्यादा ये खूबसूरत लग रहे हैं, यकीन माने खाने में इतने ही ज़्यादा ये टेस्टी हैं। जब आप इसको एक बार बनाएंगे ना तो कोई भी यकीन नहीं करेगा कि आपने इस केक को घर में तैयार किया है। बिल्कुल बेकरी स्टाइल ये केक बन के तैयार होता है, वही टेस्ट और वही टेक्सचर होता है। उम्मीद है आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आएगी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा लाजमी और ज़्यादा से ज़्यादा इस रेसिपी को शेयर कीजिएगा। अच्छा सा कमेंट आपने ज़रूर करना है कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है।